हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब फैमिली सी फॉर एल यानी क्रेजी फॉर लर्निंग। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एक नया नोटिस आया एडिटर प्लस बी का। तो ये है टाइपिंग से और स्किल टेस्ट से रिलेटेड, तो इसी नोटिस के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स ये देख लीजिए, एडिटर प्लस बी के ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया नोटिस है। नोटिस नंबर ये है और डेट ये है, इसमें पब्लिक नोटिस है। जी हाँ, ये पोस्ट कोड है 52/15 और 11/18 वालों के लिए। ये जो 52/15 था प्राइवेट सेक्रेटरी का कोर्स था, और जो ये पोस्ट कोड 11/18 था ये मेडिकल रिकॉर्ड क्लर्क के लिए था। तो इनकी टाइपिंग डेट्स जैसा कि पता है आपको, 14/12 को होना है इनका टाइपिंग टेस्ट, और जो भी स्टेनो टेस्ट होना है यहाँ पर होगा भाई परमानंद इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस स्टडीज़ करपुर दिल्ली। तो यहाँ पर इनका टेस्ट होगा और ये 2 शिफ्ट्स में टेस्ट होगा इनका। तो इसमें कुछ बताया गया है इन कैंडिडेट से रिलेटेड। तो यदि आप भी हैं इससे रिलेटेड तो देख लीजिए पूरा नोटिस क्या है। तो प्राइवेट सेक्रेटरी ऑफ DSCSC पोस्ट कोड 52/18 के लिए। इसके लिए दो, जो मैंने पहले ही बताया था पहली वीडियो में, कि आपका दोनों टेस्ट होंगे। शॉर्ट हैंड का टेस्ट 80 वर्ड पर मिनट और 40 वर्ड्स पर मिनट टाइप राइटिंग इन इंग्लिश, ये टेस्ट होंगे आपके। ये देख लीजिए, ये आज नोटिस भी आ चुका है। ये दोनों टेस्ट होंगे, ये स्टेनो टेस्ट वालों के लिए। जो भी स्टेनो के लिए आगे भी जो टेस्ट स्किल टेस्ट होंगे वो तो उनके दोनों टेस्ट होंगे, स्टेनो का भी और टाइपिंग का भी टेस्ट अलग से होगा उसका दोनों का। और मेडिकल रिकॉर्ड क्लर्क के लिए है, जो टाइपिंग स्पीड है बताई गई है वो 30 वर्ड पर मिनट है इसमें इंग्लिश में, और 25 वर्ड पर मिनट है हिंदी में। ऐसे ही स्टेनो का जो प्राइवेट सेक्रेटरी का जो पोस्ट कोड 52/15 है, इसमें हिंदी में टाइप करेंगे तो इसमें आपको 35 वर्ड्स पर मिनट की टाइपिंग करनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये था इस नोटिस में। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत।